अस्सलाम वालेकुम। कैसे हो सब लोग? उम्मीद है सब खैरियत होंगे, सब अच्छे होंगे, ठीक होंगे। बाकी माशाल्लाह जो मैंने घर में परिंदे रखे हुए हैं बेंगलाई, माशाल्लाह इतने अंडे देने लगी है। आज मैंने चेक किया, माशाल्लाह बेंगलाई 2 अंडे दिए हुए हैं। इंशाल्लाह देखो एक डब्बे में माशाल्लाह 3 जोड़े घुसते हैं और कितने अंडे आते हैं ये नहीं पता। देखो दुआ करो अंडा फर्टाइल बन जाए, बच्चे निकले। बाकी और सुनाओ, सब ठीक ठाक है? रोज़े रोज़े सब बराबर रख रहे हो आप लोग? इंशाल्लाह मैं भी बनाता हूँ बेंगलाई का। अंडे दिए हुए हैं माशाल्लाह। देखें ये बेंगलाई के, देखें बेंगलाई के जेबरा फिश है तो माशाल्लाह बेंगलाई के अंडे दिए हुए हैं। मैं लेट मारता हूँ अंधेरे इसलिए। ये देखे 2 जोड़े अंडे 2 घुसे हुए हैं। मुझे लगता है ये दोनों फीमेल है मगर 2 अंडे दिए हुए हैं। अभी कितने अंडे देते हैं ये नहीं पता। माशाल्लाह दुआ करना है ये अंडे फर्टाइल हो, बच्चे बन जाए। ये मेरे घर पे फर्स्ट टाइम अंडा दे रही है। मेरे ख्याल में हम में लेके आए ना पठे थे, उम्मीद है बच्चे निकल गया। अंडे तो है वो रोशनी से बचा रहा है। अब देखें माशाल्लाह ये जेबरा फिश है। 3 अंडा ज़्यादा हो चुका है और इसने 1 अंडा दिए हुए, 2 अंडे दिए हुए, वो अंदर बैठे हैं मेरे ख्याल में। साफ नजर नहीं आ रहा, मुझे लगता है अंदर बैठे हुए। इंशाल्लाह खैर हो जाएगा। Are y'all ready for this?